ଡେମୋକ୍ରାଟିକ୍ ପାର୍ଟିର ସାଂସଦ ବ୍ରାଡ୍ ସେରମନ୍ କହିଛନ୍ତି ଯେ ଟ୍ରମ୍ପ ମିଛ କହିଛନ୍ତି। ଡୋନାଲ୍ଡ ଟ୍ରମ୍ପଙ୍କର ବୟାନ ଭୁଲ ଏବଂ ଲଜ୍ଜାଜନକ। ସମସ୍ତେ ଜାଣନ୍ତି ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ନରେନ୍ଦ୍ର ମୋଦି ଏମିତି କଥା କେବେ ବି କହିନଥିବେ। ଏହାଫଳରେ କାଶ୍ମୀର ପ୍ରସଙ୍ଗରେ ମଧ୍ୟସ୍ଥତାକୁ ନେଇ ଆମେରିକୀୟ ରାଷ୍ଟ୍ରପତି ଡୋନାଲ୍ଡ ଟ୍ରମ୍ପଙ୍କର ଦାବିର ଗୁମର ଖୋଲିଯାଇଛି। ଆମେରିକୀୟ ସାଂସଦ କହିଛନ୍ତି ଯେ ଦକ୍ଷିଣ ଏସୀୟ ବିଦେଶ ନୀତି ବାବଦରେ ସାମାନ୍ୟ ଜ୍ଞାନ ରଖୁଥିବା ବ୍ୟକ୍ତି ବି ଜାଣିଛନ୍ତି ଯେ କାଶ୍ମୀର ପ୍ରସଙ୍ଗରେ ଭାରତ ଆରମ୍ଭରୁ ହିଁ ତୃତୀୟ ପକ୍ଷର ମଧ୍ୟସ୍ଥତାର ବିରୋଧ କରିଆସିଛି। ସମସ୍ତେ ଜାଣନ୍ତି ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ମୋଦି ଏମିତି କଥା କେବେ କହିନାହାନ୍ତି। ଆମେରିକୀୟ ସାଂସଦ ବ୍ରାଡ୍ ସେରମନ୍ ନିଜର ଦ୍ୱିତୀୟ ଟ୍ୱିଟ୍ରେ ଲେଖିଛନ୍ତି ଯେ ମୁଁ ଟ୍ରମ୍ପଙ୍କର ସୌକପୂର୍ଣ୍ଣ ଏବଂ ଲଜ୍ଜାଜନକ ଭୁଲ ପାଇଁ ଭାରତୀୟ ରାଷ୍ଟ୍ରଦୂତଙ୍କୁ କ୍ଷମା ମାଗିଛି। ଗତକାଲି ନିଜ ବୟାନରେ ଆମେରିକୀୟ ରାଷ୍ଟ୍ରପତି ଡୋନାଲ୍ଡ ଟ୍ରମ୍ପ କହିଥିଲେ ଯେ ସେ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀ ନରେନ୍ଦ୍ର ମୋଦି ଦୁଇ ସପ୍ତାହ ପୂର୍ବରୁ ତାଙ୍କୁ ଭେଟିଥିଲେ ଏବଂ ଦୁହେଁ କାଶ୍ମୀର ପ୍ରସଙ୍ଗ ଉପରେ ଆଲୋଚନା କରିଥିଲେ। ମୋଦି କାଶ୍ମୀର ପ୍ରସଙ୍ଗରେ ମଧ୍ୟସ୍ଥତା କରିବାକୁ ତାଙ୍କୁ ଅନୁରୋଧ କରିଥିଲେ। ଆଜି ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀଙ୍କ ଅଧ୍ୟକ୍ଷତାରେ ବସିଥିଲା ବିଜେପି ସଂସଦୀୟ ଦଳର ବୈଠକ। ଏଥିରେ ସଂସଦର ଅଧିବେଶନକୁ ଅଧିକ ବଢ଼ାଯିବା ନେଇ ଆଲୋଚନା ହୋଇଥିଲା। ବିଶେଷ ସୂତ୍ରରୁ ମିଳିଥିବା ଖବର ଅନୁଯାୟୀ ସଂସଦର ଚଳିତ ଅଧିବେଶନକୁ 10 ଦିନ ବଢ଼ାଯିବା ନେଇ ପ୍ରସ୍ତାବ ରହିଛି। ତେବେ ସଂସଦୀୟ ବ୍ୟାପାର ମନ୍ତ୍ରୀ କହିଛନ୍ତି ଏନେଇ ଆନୁଷ୍ଠାନିକ ନିଷ୍ପତ୍ତି ପରେ ଯାହା କିଛି ଘୋଷଣା କରାଯିବ। ସେହିପରି ସଂସଦୀୟ ଦଳ ବୈଠକରେ ଜଳ ସଂରକ୍ଷଣ ନେଇ ବିଶେଷ ତଥ୍ୟ ରଖିଥିଲେ ଜଳଶକ୍ତି ମନ୍ତ୍ରୀ ଗଜେନ୍ଦ୍ର ସିଂ ଶେଖାୱତ। ସଂସଦର ଅଧିବେଶନ କାର୍ଯ୍ୟ ଅବଧିକୁ ବଢ଼ାଇବାକୁ ବିରୋଧ କରିଛନ୍ତି। ତେବେ ବିଶେଷ କରି ଟିଏମ୍ସି ଏବଂ କଂଗ୍ରେସ ଏପରି ପ୍ରସ୍ତାବକୁ ବିରୋଧ କରିବେ ବୋଲି ଜଣାପଡ଼ିଛି। ଆଚ୍ଛା, ପରବର୍ତ୍ତୀ ଖବରକୁ। କର୍ଣ୍ଣାଟକରେ ଆଜି ନିଷ୍ପତ୍ତିର ଦିନ। ଆଜି ହୋଇପାରେ ଫ୍ଲୋର୍ ଟେଷ୍ଟ, ଏମିତି ହେଲେ ଆଜି ହିଁ ହୋଇଯିବ କୁମାରସ୍ୱାମୀଙ୍କର ଭାଗ୍ୟ ଫଇସଲା। ଆଜି ହିଁ ସ୍ଥିର ହୋଇଯିବ କଂଗ୍ରେସ ଜେଡିଏସ୍ ମେଣ୍ଟ ସରକାରର ଭବିଷ୍ୟତ। ଆଜି ସନ୍ଧ୍ୟା 6 ସୁଦ୍ଧା ଆସ୍ଥା ପ୍ରମାଣ ପାଇଁ ସମୟ ଧାର୍ଯ୍ୟ କରିଛନ୍ତି ବାଚସ୍ପତି। କର୍ଣ୍ଣାଟକ ମାମଲା ନେଇ ଆଜି ସୁପ୍ରିମକୋର୍ଟରେ ମଧ୍ୟ ଶୁଣାଣି ହୋଇଛି। ମୁଖ୍ୟ ବିଚାରପତି ରଞ୍ଜନ ଗୋଗୋଇ କିନ୍ତୁ କୌଣସି ରାୟ ଦେବାକୁ ମନା କରିଦେଇଛନ୍ତି। ଆଜି ସନ୍ଧ୍ୟା 6 ସୁଦ୍ଧା ଆସ୍ଥା ଭୋଟ୍ କରାଇବା ନେଇ ବାଚସ୍ପତି ସୁପ୍ରିମକୋର୍ଟକୁ ଜଣାଇଛନ୍ତି ବୋଲି କହିଛନ୍ତି ରଞ୍ଜନ ଗୋଗୋଇ। କର୍ଣ୍ଣାଟକର ଦୁଇଜଣ ବିଧାୟକଙ୍କ ପକ୍ଷରୁ ଆଗତ ମାମଲା ଉପରେ ଶୁଣାଣି ବେଳେ ଆଜି ବରିଷ୍ଠ ଆଡ୍ଭୋକେଟ୍ ମୁକୁଲ ରୋହତଗୀ ଅଦାଲତରେ କହିଥିଲେ ଯେ ବାଚସ୍ପତି ସବୁଦିନ ଫ୍ଲୋର୍ ଟେଷ୍ଟ କଥା କହୁଛନ୍ତି କିନ୍ତୁ କରୁନାହାନ୍ତି। ତେବେ ବାଚସ୍ପତି ଆଜି ଫ୍ଲୋର୍ ଟେଷ୍ଟ କରାଇବେ ବୋଲି ଆଶାବାଦୀ ଅଛନ୍ତି। ଅଦାଲତ ଫ୍ଲୋର୍ ଟେଷ୍ଟ ନ ହେଲେ କାଲି ଶୁଣାଣି ହେବ ବୋଲି କହିଛନ୍ତି ମୁଖ୍ୟ ବିଚାରପତି। ଫ୍ଲୋର୍ ଟେଷ୍ଟ ପିଛଲେ 3-4 ଦିନ ସେ ଧୀରେ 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 ଚାଲ ରହା ହେ। ସ୍ପିକର ନେ କଲ ଶାମ କୋ କହା, ଆପଣ ଦେଖା ହୋଗା କି ମୈଁ ଶାମ କୋ କରୁଙ୍ଗା, ଫିର କହା ମୈଁ ରାତ ତକ କରୁଙ୍ଗା, ଲେକିନ କଲ 12 ବଜେ ତକ ରାତ୍ରି କୋ ନହିଁ କିୟା। ଆଜ ହମନେ ପଢ଼ା ହେ କି ଶାମ କୋ 6 ବଜେ ତକ ହୋଗା, ୟେ ଭି ହମନେ ସୁପ୍ରିମ କୋର୍ଟ କେ ସାମନେ ରଖା। ସୁପ୍ରିମ କୋର୍ଟ ନେ ଅପନା ଅର୍ଡର ଦିଆ ହେ କି ଉନକୋ ୟେ ଲଗତା ହେ କି ସ୍ପିକର ଅବ ଶାମ କୋ ଆଜ କର ଲେଗା, କ୍ୟୁଁକି ଉସନେ ପବ୍ଲିକଲି ୟେ କହା ହେ। और इसलिए आज कोई ऑपरेटिव डायरेक्शन की जरूरत नहीं है, तो मामला कल के लिए रखा गया है। आज की प्रोसीडिंग देखी जाएगी और अगर आज फ्लो टेस्ट हो जाता है तो ତେବେ କର୍ଣ୍ଣାଟକ ବିଧାନସଭାରେ ଆଜି ପୁଣି ଚାଲିଛି ଆସ୍ଥା ପ୍ରସ୍ତାବ ଉପରେ ବିତର୍କ। ଅନ୍ୟପଟେ ହାଜର ହେବା ନେଇ ବାଚସ୍ପତିଙ୍କ ସମନର ଉତ୍ତର ଦେଇଛନ୍ତି ବିଦ୍ରୋହୀ ବିଧାୟକ। ଚିଠି ଲେଖି ହାଜର ହେବାକୁ 4 ସପ୍ତାହ ସମୟ ମାଗିଛନ୍ତି 13 ଜଣ ବିଦ୍ରୋହୀ ବିଧାୟକ। ଆଜି ହାଜର ହେବା ପାଇଁ ବାଚସ୍ପତି ଏମାନଙ୍କୁ ସମନ ଜାରି କରିଥିଲେ। ଗତକାଲି ବିଳମ୍ବିତ ରାତି ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଆସ୍ଥା ଭୋଟ୍ ପ୍ରସ୍ତାବ ଉପରେ ଆଲୋଚନା ଚାଲିବା ପରେ ବାଚସ୍ପତି ଆଜି 10:30 ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଗୃହକୁ ମୁଲତବୀ ଘୋଷଣା କରିଥିଲେ। କହିଥିଲେ ଅପରାହ୍ନ 4 ପୂର୍ବରୁ ଭୋଟ୍ ଡିଭିଜନ ହେବ, 4 ଗୋଟିଏ ସେକେଣ୍ଡ ବି ଅଧିକ ହେବ ନାହିଁ। ଏହା ସହିତ ଶାସକ ଦଳ ତାଙ୍କୁ ବଳିର ବୋଦା ନ କରିବାକୁ କହିଥିଲେ ବାଚସ୍ପତି। ଏହା ପୂର୍ବରୁ କୁମାରସ୍ୱାମୀ ସରକାର ଆସ୍ଥା ଭୋଟ୍ ପାଇଁ ଅଧିକ ସମୟ ମାଗିଥିଲେ, ଯାହାକୁ ବାଚସ୍ପତି ଆଗ୍ରାହ୍ୟ କରିଛନ୍ତି। ଅନ୍ୟପଟେ ଆସ୍ଥା ଭୋଟ୍ ପୂର୍ବରୁ ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ ଏଚ୍ଡି କୁମାରସ୍ୱାମୀ ଇସ୍ତଫା ଦେଇପାରନ୍ତି ବୋଲି ମଧ୍ୟ ଚର୍ଚ୍ଚା ଜୋର ଧରିଛି। ସରକାରକୁ ବଞ୍ଚାଇ ରଖିବା ପାଇଁ ସମସ୍ତ ପ୍ରୟାସ ବିଫଳ ହୋଇଥିବାରୁ କୁମାରସ୍ୱାମୀ ଏଭଳି ନିଷ୍ପତ୍ତି ନେଇପାରନ୍ତି। 225 ଆସନ ବିଶିଷ୍ଟ କର୍ଣ୍ଣାଟକ ବିଧାନସଭାରେ କଂଗ୍ରେସର 78 ଏବଂ ଜେଡିଏସ୍ର 37 ଜଣ ବିଧାୟକ ରହିଛନ୍ତି। ଯଦି 15 ଜଣ ବିଦ୍ରୋହୀଙ୍କର ଇସ୍ତଫା ଗୃହୀତ ହୁଏ କିମ୍ବା ସେମାନେ ଆସ୍ଥା ଭୋଟ୍ ସମୟରେ ଗୃହରେ ଅନୁପସ୍ଥିତ ରୁହନ୍ତି, ତେବେ ମେଣ୍ଟ ସରକାର ପାଖରେ 101 ବିଧାୟକ ରହିବେ। ସେବେଳେ ବିଜେପି ପାଖରେ ଅଛନ୍ତି 106 ବିଧାୟକ।
तबे संपर्क रे अधिक सूचना पई हम सहित बेंगलुरु प्रतिनिधि जोडी होईचंती अलविन मांडोजा। अलविन, काफी लंबा होते जा रहा है ये फ्लोर टेस्ट का प्रक्रिया, अभी क्या सूचना आ रही है, आज वोटिंग होगा या नहीं होगा? सुबह से जो कोई नाटक चल रहा है, कल रात तक जो कोई नाटक हुआ था उसका फर्दर कंटिन्यूएशन आज चल रहा है। सुबह 10 बजे तक जो कोई फ्लोर टेस्ट चलने वाला था उसका कोई अभी तक साइन भी नहीं दिखाई दे रहा है। 11 बजे तक जो कोई कोर्ट में फैसला होने वाला था वो कल के पोस्टपोन हुआ है। आप देख सकते हैं 12 बजे तक फॉर्मर सीएम जो कोई है, सीएलपी लीडर जो गए हैं सिद्धरामैया ने, उसने पूछा है कि मुझे 3 घंटे बात करने की इजाजत चाहिए। 3 घंटे बात करने के बाद मुझे कल कोई आपादन किया था मेरे ऊपर, उसके आपादन के लिए मुझे क्लारिफिकेशन देना है, उसके लिए 3 घंटे चाहिए। 3 घंटे अब से 3 घंटे लेंगे तो कम से कम 5 बजे तक यही चलेगा। उधर आज के लिए डेडलाइन तो सिर्फ 6 बजे तक है, तो कब तक ये नाटक चलेगा? आज फ्लोर टेस्ट होएगा या नहीं होएगा कोई क्लैरिटी, अभी तक कोई क्लैरिटी नहीं मिल रही है। सिद्धा अलविन, दूसरी तरफ से जिस तरह से वाचस्पति के ऊपर एक दबाव भी लदा जा रहा है और उस हिसाब से वो भी अभी कहीं ना कहीं इस फ्लोर टेस्ट को लगातार डिले करने में वो भी उब चुके हैं, वो चित्र भी आ रहा है। नहीं, अभी देख सकते हैं फिर से जो कोई सदन चल रहा है उसमें तो भाजपा के कोई शासक लोग है, उधर उनकी पूरा की पूरे की पूरी एक पार्टिसिपेशन दिखाई दे रही है, मगर हम देख सकते हैं सीएम खुद ये सेशन पे नहीं है। सिर्फ डीसी पहले के फॉर्मर सीएम सिद्धरामैया वो फ्लोर पे अभी बात कर रहे थे। अभी फिर से कृष्ण भैरेगौड़ा ने बात, लॉ मिनिस्टर जो कोई कृष्ण भैरेगौड़ा उसने बात करने की एक मांग रखी थी, उसको पूरी कर रहे हैं, स्पीकर के सामने बात कर रहे हैं। ये देख सकते हैं सिर्फ डिस्कशन पे, फिर से बोलेंगे तो डिस्कशन पे डिस्कशन नहीं चल रहा है। शाम तक जो 6 बजे तक स्पीकर का जो कोई ऑर्डर है उसको पालन करेंगे या नहीं करेंगे, सिर्फ प्रश्न ही रह चुका है। स्निग्धा, अलविन, अगर हम क्या एक्सपेक्ट करते हैं आज के दिन, अगर आज वोटिंग नहीं होता है तो फिर आगे का क्या होगा? आज वोटिंग नहीं हो जाएगा तो निकला आपको फिर से कल फिर से टाइम टाइम ड्यूरेशन है, कल शाम तक फिर से फ्लोर टेस्ट कर सकते हैं और कल भी फ्लोर टेस्ट कर सकते हैं। इस बीच में एक क्वेश्चन मार्क आ रहा है, गवर्नर इंटरफेयर हो जाएंगे या नहीं हो जाएंगे? कल देख सकते थे कल शाम तक गवर्नर का एक मैसेज आने वाला था, ऑर्डर आने वाला था स्पीकर के ऊपर, वो नहीं आया था। कल फिर से स्पीकर ने ये भी क्लैरिटी दी थी कि मुझे आज शाम तक कितना भी टाइम ले लो शाम तक आज की एक क्लैरिटी चाहिए, ये फ्लोर टेस्ट होना ही चाहिए। आज फिर से सुबह उसने एक इस्तीफा दी थी कि क्लैरिफिकेशन दी थी कि आज ही फ्लोर टेस्ट करेंगे, सिर्फ फ्लोर टेस्ट के लिए एक 10 से 15 मिनट काफी है क्योंकि जो नंबर है उसको प्रूव करने के लिए। जो शाम 6 बजे तक कुछ भी हो सकता है, मगर एक बहुत बड़ी एक शंक है, डाउट है, आज शाम तक फ्लोर टेस्ट नहीं हो जाने का एक पॉलिटिकल क्या ऑब्जर्वेशन है उससे कह सकते हैं नहीं होने का एक संभावना ज्यादा से ज्यादा है। निश्चित रूप से बहुत बहुत धन्यवाद, आम सहित थे अलविन मांडोजा, थे सभी से आम को सूचना दौले आज वोटिंग हम ना नब ता तो 6 पर स्पष्ट होपटे राज्यपाल जदि आज फ्लोर टेस्ट न होची से हस्तक्षेप करार भी सूचना रही। अच्छा, परवर्त खबर को सुना बजार निया रेकर्ड स्तर में पहुंची सुनार मूल्य, पार्वण ऋतु पूर्व सुना दर में जबरदस्त वृद्धि देखा मिली। आज सुनार मूल्य भरी पिछा रही प्राय 36,000 टंका, 10 ग्राम मूल्य रही 35,915 टंका। गतका सुनार मूल्य 35,970 जहां एक सर्वकालीन रेकर्ड। गत वर्ष जुलाई 22 तारीख में सुनार मूल्य 10 ग्राम प्रति 29,895 टंका, अर्थात गत वर्षक भितर सुनार दर 6,000 टंकारु अधिक बढ़ी। यह पूर्व सुना मूल्य केबे भी एत उच्च हार में वृद्धि होता। तबे वैश्विक अर्थनैतिक अभिवृद्धि मंदावस्था, अमेरिका चीन ट्रेड वॉर, ईरान को नहीं राजनैतिक द्वंद्व बढ़िबा फलरे निवेशक एवं सुनारे निवेश करिबा को अधिक सुरक्षित विकल्प बोली मानुछन्ते, जहाँफर सुनार मूल्य एते द्रुत गति रे बढ़ुछे। बहु विकसित देशर केन्द्रीय बैंक वैश्विक अनिश्चितता को देखि प्रचुर परिमाण रे सुना किणुछन्ते। अंतर्जातीय मुद्रा पांचि आईएमएफ विश्व अर्थनैतिक फोरम रे आर्थिक मंदावस्थार संकेत देथिबारु यहां मध्य सुना मूल्य वृद्धि आउ एक बड़ कारण कहुच्छे। तेरे विशेषज्ञों अनुसार आगामी किसी वर्ष भितर सुनार मूल्य आहरी बढ़िबार भी संभावना रही।
बिहार में जारी रही बन्या विभीषिका बन्या जो एपर्यंत 194 लोकंकर मृत्यु होता सूचना मिली। सरकारी सूत्र अनुसार 104 जनकर मृत्यु होती। राज्यर 12 जिले में 1123 पंचायत प्राय 70 लक्ष लोक बन्या जो प्रभावित होती। मोतिहार में सर्वाधिक 49 लोकंकर मृत्यु होता बेले पूर्णिया 14, सीतामढ़ी 34, मधुबनी 23, अररिया 14, शिवहर 11 और दरभंगा 20 जनकर मृत्यु होती। सेपटे आसामर 30 जिला बन्या द्वारा प्रभावित होती। बन्या और वर्षा जो गत 24 घंटे मृत्यु संख्या 66 को वृद्धि पाई। मृतकों मध्य अधिकांश धुबरी और धेमाजी अंचल होता जमापड़ी। एस बन्या जो प्रभावित होती प्राय 44 लक्ष लोक। एस 1.5 लक्ष हेक्टर चाष जमी क्षतिग्रस्त हो। सेपटे काजरंगा जैव मंडल विशेष भाव क्षतिग्रस्त हो। दुर्घटना केते भयंकर होई पारे से नहीं आमे आपणंकु गतकाली देखाइथिलु एक सीसीटीवी चित्र। आज पुणी एक चित्र सामनाकु आसिछि जहां आमकु सड़क दुर्घटनार भयावहता संपर्क में बयान करुछि। ए दृश्य तमिलनाडुर कोयंबाटुर। देखन्तु ए दृश्यकु बामपटरे थिबा गोटिए कार हठात डाहाणकु मोडीबारु ताकु बंचाइबाकु जाय गोटिए यात्रीबाही बस किभळि दुर्घटनाग्रस्त होइथिला ए चित्र ताहा बयान करुछि। तेरे सौभाग्यवशतः बस टी कौन गच्छे अटकी जाता आके अल्प के बर्ती जा परवर्त खबर को बालेश्वर चांदीपुर थाना पद्मपुर रे चासी आत्महत्या। ऋण भार सुझ न पारि चासी आत्महत्या कर मृत चासी होती पद्मपुर सुमंत बेहरा। तेज संपर्क में अधिक सूचना फोन लाइन में जोड़ी होती आम प्रतिनिधि सत्यजित सेनापति। सत्यजित कौन सूचना आत्महत्या पक्ष निश्चित देखो वर्तमान सुधा जहां जना पड़े और जो पुओ रही सुमंत सी बयान देते से कहते हैं जेहतु ऋण था सोसाइटी जो लोन था 60,000 टाँह था और सहित विभिन्न बैंक रु लोन लक्ष्य ऊपर लोन थिला तेणु से जो ऋण था 2 वर्ष हम ठीक भाव में चाषवास हो पारना निजर स्त्री देह खराब था जहाँफल से जो ऋण गुड़िक सुझि पार ना कि दिन तेज गोटे नोटिस आसाला सोसाइटी ऋण सुझाप तो चलित थर सी जहाँ भी आशा रखी थे चाष करेंगे कि एथर मैं वर्षा होनी तेणु भल चाषर आशंका भल चाष हो पारे गोटे आशंका उपजे तेणु यू भितर दीर्घ दिन धरी से एक टेनसन थे जहाँ को नहीं आज से बिल को जाते बिल को फेर पर घर पाखे विष पी पर लोक जाना पर मेडिकल आने कि मेडिकल बर्तमान सुधा मृत्यु घटी। अंपटे जब पुलिस को देखा पुलिस बर्तमान तदंत कर पुलिस स्वीकार कर आत्महत्या करु आत्महत्यार कारण और ता सहित जो विषपान कर पर लोक अभोग कर सब विषय में तदंत कर तदंत पर ही स्पष्ट हो पार जो प्रकृत में जहाँ पर लोक अभोग आनी कारण रही अन्य किसी रही परिवार लोकर अभोग सत्यासत्य आत्महत्या पचर प्रकृत कारण तदंत पर ही जमापड़ बहुत बहुत धन्यवाद। सत्यजित सेनापति थे प्रतिनिधि सविशेष आमुख संबंध में सूचना दूसरे। आज जेल रु बाहर बहु चर्चित आत्मघोषित बाबा सारथी उर्फ संतोष रावल आउ किसी समय पर चौदवार जेल रु बाहर सारथी पखापाखि 4 वर्ष जेल रहा सारथी को सबु मामलें गतकाली मिलता सर्तमूलक जमिन तीनोटी जाक मामलें सारथी को मिली जमिन गतकाली तृतीय तथा शेष मामलें सारथी को सर्तमूलक जमिन प्रदान करते हाइकोर्ट। तृतीय मामला था केन्द्रापड़ा बारीमूल आश्रम दुई अंतेवासी माँ और झी सारथी ना आनी अर्थ हड़प और दुर्व्यवहार अभियोग यह मामलार विचार कर हाइकोर्ट सारथी को जमिन देवासह रखिंट गुरुत्वपूर्ण सर्त सर्त नंबर 1 जोथे सारथी को 2 लक्ष टंका और 2 जन जमिनदार को देवाक पड़ो। सर्त नंबर 2 में रही सारथी तदंत प्रक्रिया किंवा साक्षी मान प्रभावित करें ना। सर्त नंबर 3 में रही निम्न अदालत रखिपर अधिक सर्त तेरे संपर्क में अधिक सूचना फोन लाइन में जोड़ी होती आम प्रतिनिधि संतोष बारी। संतोष 4 वर्ष जेल रहा तीनोटी जाक मामलें जमिन मिली। हाँ संध्या देखु बर्तमान 4 वर्ष पर जेल रारिकांश रु बाहर बाबा सारथी और संतोष रावल सारथी साम्राज्य प्रतिष्ठाता जेल रे 4 वर्ष बीतवा पर आज तक जमिन देखते हाइकोर्ट पूर्व 2 मामलें जमिन पाई हैं आज गत काली आउ एक मामलें जमिन देखते हाइकोर्ट
बारीमूल आश्रम अंतेवासी माँ झीव पक्षर होता तृतीय मामलें तुम जमीन देखते कोर्ट जमीन सह के सर्त रखिंट तेज जमीन पर जेल रु मुकुबे सारथी तृतीय मामलें दुई लक्ष ट जमीनदार बदल में जमीन मिलता बेले पांचटी सर्त रखिंट कोर्ट जेल रु मुकुबा पर साक्षी को प्रभावित करे सारथी कौन भी साक्षी को प्रभावित न करने को निर्देश देखते हाइकोर्ट बाबा मना बारीमूल आश्रम निज आश्रम बारीमूल को जापारे सारथी जमीन पाइला भी बारीमूल को जीवा कटक जारी करोर्ट बारीमूल छड़ा बाहर राज्य को मतपारे सारथी जेल रु बाहर पर कौन स्थान धर्मीय सभा करे सारथी साधारण स्थान में धर्मसभा करने को मना करोर्ट उपयुक्त चार बड़ निर्देश सह तदंतकारी अधिकारी पूर्ण मात्र तदंतर सा सारथी को हाइकोर्ट निर्देश देते तेज जेल रु मुकुबा खबर शुणा पर बाबा सारथी गत काली किसी न खाई नपी ध्यानमग्न बसी आज सका बाबा ध्यान सारी ध्यान मुद्रे बसी सारथी को वकिल चौदार जेल आसी सारथी को दस्तखत नहीं केन्द्रापड़ा दौरा जोर कोर्ट को जाता बेले रिलीज अर्डर आसिले मान्यवर चौदार जेल रु आज संध्या मध्य बाहर संभावना रही तेज चौदार जेल सुरक्षा दृष्टि पुलिस मुतयन कर निश्चित भाव सारथी अनेक समर्थक भी थे से दृष्टि वर्तमान पुलिस सुरक्षा को कमी देखुंत बर्तमान पुलिस जेहेतु जो मान्यवर सारथी आज संभावना रही जेल रु बाहर नहीं बर्तमान पुलिस सुरक्षा को कड़ाकड़ी कारण जेहेतु ये आंकर जो बाबा सारथी बहु भक्त भी अच्छा आज भी सारथी जो श्रद्धा एवं भक्ति भाव जड़ी जड़ित रही सारथी सहित से सका सका बहु श्रद्धा आसते जेल को किंतु निराश हो फेरी कारण जेहेतु केन्द्रापड़ा जेल रुकर जमीन जो रिलीज अर्डर न आसा पर्यटन से जेल रु बाहरी पारे ना से बहु श्रद्धा सका सका आस फेरी जाइंट सुरक्षा दृष्टि सुरक्षा को बर्तमान कड़ाकड़ी बर्तमान आज संध्या पांचटा भितर जहां संभावना रही बाहर संभावना को देखा किंतु जहां जना पड़ी आज नई पारे आसंता का दसटा को एगारटा मध्य बाहर संभावना रही तेब तेणु सारथी जेल रु फेर पर पुणु थे क्यों रूप से सामना को आसवे और नुआ ठिकना कौन है समस्त नजर रही चिंता निश्चित भाव में बहुत बहुत धन्यवाद आम प्रतिनिधि संतोष बारिक थे सविशेष आमको सूचना दौले जेल रु बाहर बहुचर्चित आत्मघोषित बाबा सारथी उर्फ संतोष रावल चार वर्ष जेल रहा तीनोटी मामलें जमीन मिली अच्छा परवर्त खबर को अनुगुल स्थित नाल्को कारखाना दुर्घटना स्मेल्टर कारखाना कास्ट हाउस विरे फर्नेस विस्फोरण घटी फल सेठारे काम करुथबा जने महिलांको समेत चारि जण गुरुतर होइछन्ती सेमाने होइछन्ती नाल्को थाना गोटमरा गांर विशेश्वर सामल बेंतापुर गांर रजनीकांत परिडा बलराम प्रसाद गांर मिथुन नाथ एवं कुकुडंग गांर रिंकिना साहू सकाळ प्राय 11टा समय रे फर्नेस निकट रे काम करुथबा बेले एभळी अघटन घटीथिला गुरुतरंकु प्रथमे नाल्को एवं परे भुवनेश्वर स्थानांतर करा जायछि न्यूज 18 ओडियार प्रभाव सचल है भद्रक रहणिया पार लोकों अभियोग क्रमे गत जून 12 तारीख में आम भद्रक पौरपालिका दुई नंबर वार्ड अंतर्गत रहणिया पार्क संबंध में खबर प्रसारण करूँ पर प्रशासन तत्परता देखाईला दीर्घ दिन पर पार्कटी सचल हो भद्रक पौरपालिका दुई नंबर वार्ड अंतर्गत रहणिया अमृत पार्क निर्माण होवार अल्प दिन पर भांगिरुजी बोटिंग उद्दिष्ट पोखरी दल में भर्ती हो जाता मात्र खबर प्रसारण पर पौरपालिका पक्ष पार्क पुनरुद्धार कार्य पार्क पुनरुद्धार कर स्थानीय बासिंदा माने खुशी व्यक्त कर आमर न्यूज 18 ओडिशा प्रथम धन्यवाद देमी आ जिलापा धन्यवाद देमी जाऊरी मध्यम गणमाध्यम प्रसार पाई जिलापा आगे बहुत कम धीरे धीरे आम जो बोटा बंद था बोटिंग चलला वाटरप्रुफ चलला लाइट व्यवस्था है आ पार्क आग अपेक्षा बहुत लोक धीरे धीरे आसिले जहा हूँ म्यूनिशिपाटर प्रयास जिलापा प्रयास आमर पुणी ये पार्कटी सुंदर भाव चलुचे और बहुत लोक भी आसुंच पार्कटा भी भद्रक नंबर वन हम भी मतलब पूरा लगुच एकदम अति सुंदर पार्कटा अगस्त 10 श्रीमंदिर सुवार महासुआर निजोग निर्वाचन
रविवार दाखल होइछि नामांकन। मोट 37 जन निर्वाचन में प्रतिद्वंदिता करिबा लागि प्रार्थीपत्र दाखल करिछन्ति। 26 रे नामांकन पत्र जांच करा जिवो। जदि कोनोसी प्रार्थी चाहिबे 27 तारीख रे प्रार्थीपत्र प्रत्याहार करि पारिबे। सेहि दिन प्रार्थीकर नाम तालिका प्रकाश पाइबो। अगस्ट 10 तारीख रे कोइली बैकुंठ परिसर रे थिबा निजो कार्यालय रे वोट ग्रहण करा जिवो। सकाळ 9टा रु 5टा जाय हेबो निर्वाचन। 11 तारीख सकाळ 9टा रु गणती होई फलाफल प्रकाश करा जिवो। प्रार्थीक मध्यरु 15 जन निर्वाचित हेबे। 15 जनक मध्यरु सभापति एवं संपादक आदि चयन करा जिवो। श्रीमंदिर सबुठ बड़ निजोग होवार महासुआर निजोग। यार सदस्य संख्या 1200 रु अधिक। एने निजोग पक्ष श्रीमंदिर प्रशासन को चिठी माध्यम अवगत कराई।